दूसरे ब्लॉग में। तो अभी मेरी बेटी सोई हुई है, आंटी उसको सुला कर गई है तेल में मालिश करके। अभी हम दोनों का तबीयत हल्का हल्का तबीयत में सुधार हुआ है। दोनों का तबीयत अभी बराबर लेवल पर है। मतलब हम दोनों का जैसे तो बुखार था, खांसी था, सर्दी था, तो बुखार हम दोनों का पहले ठीक हो गया, फिर हल्का फुल्का सर्दी ठीक हुआ, और अभी खांसी मेरा भी है और उसका भी है। एक बार वो खांसती है तो एक बार हम खांसते हैं, एक बार हम खांसते हैं तो एक बार वो खांसती है। मेरा दवाई ख़त्म हो गया है, दवाई पी को पूरा ख़त्म कर लिया, लेकिन खांसी अभी तो गया नहीं। जो घरेलू नुस्खा था वो भी ट्राई करके देखिए, लेकिन अभी तक खांसी गया नहीं। ये जो हमको खांसी हुआ है वो जिद्दी वाला खांसी है, वो इतना आसानी से जाने वाला नहीं है। और उसका जो खांसी है उसका भी दवाई ख़त्म होने वाला ही है। ये तो बुखार का था, बुखार उसका ठीक हो गया, तो बुखार का दवाई भी इतना बच गया। जब तो बुखार होगा डॉक्टर बोला है जो बुखार होगा तो खिलाने के लिए और नाक में डालने के लिए था, तो ये ख़त्म हो गया इसका, लेकिन उसका भी अच्छे से ठीक नहीं हुआ है। बस जो खांसी का था दवाई वो अभी थोड़ा सा है, जो खांसी उसका भी ठीक हुआ नहीं। इसलिए हम लोग अभी अच्छा से वीडियो नहीं बना पाएंगे लोग। एक दिन 2 दिन हो जा रहा है हम लोग का वीडियो बनाए हुए, क्योंकि उसका मन ठीक नहीं रह रहा है, तो वो खेल नहीं रहा है। उसका वीडियो बनाए क्या, रोते हुए थोड़ी ना दिखा सकते हैं उसको। एक वीडियो बनाए जिसमें उसका तबीयत खराब था, तो वो तो हमको दिखाई। और सुबह में एक और था जो 2 बजे रात तक जाग रही थी, वो वाला वीडियो हमको दिखाया। वैसे तो सुबह में रात में परेशान नहीं करती थी, लेकिन अब रात में ये परेशान करने लग गई है। दिन भर से मतलब सो जाती है, लेकिन जब उठती है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है। अभी बहुत ज़्यादा परेशान करके ही सोई हुई है। इसको लपेट उपेट के आंटी सुलाई है। ये वाला इसमें अब दिख रहा है ना, तेल ख़त्म, इसकी तेल भी ख़त्म हो गया। ये तेल में लहसुन और अजवाइन है। इसको तेल में इसमें थोड़ा सा गरम करके, जब तक लहसुन जल ना जाए तब तक करके, उसके बाद इसका गला में देह में आंटी मालिश कर रही थी ताकि ठीक हो जाए। हम भी कभी कभी लगा ले रहे थे, तो लगाने से इसका हल्का हो गया है, खांसी हल्का हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा खांस रही थी, थोड़ा हल्का हो गया। और दूसरा इसका था, बता रहे हैं इसलिए आप लोग को, ताकि आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। ये सबका एक जैसा नहीं होता है, तबीयत खराब तो हो सकता है ठीक हो कि ना हो, लेकिन जो इसका ट्राई हुआ है वो आपसे बता देंगे कि कोई तेल में लहसुन और अजवाइन को गरम करके जब तक लहसुन जलेंगे तब तक, उसके बाद उसको मालिश किए उसको। और दूसरा ये जायफल का एक जायफल आता है, उसे बोला वो जायफल को घिस कर दूध में, और उसके बाद उसको आंटी खिला रही थी। बाकी जो मतलब जायफल है, ये पूरा गोल था, ये पूरा आधा हो गया, इसी तरह करते किसी चीज़ पर, जैसे पत्थर किसी चीज़ पर दूध पहले थोड़ा सा
और डब्बा जो दूध होता है वो पहले लगा कर उसमें से घस कर चम्मच में लेकर उसको पिला दे। उसके बाद से दूध अपना पिलाए या फिर डब्बा पिलाए। अब इसका ये अलग चल ही रहा है। तेल वाला जो था वो तो ख़त्म हो गया। देखते हैं आप क्या बना रही थी। यही सब चल रहा है अभी। पता नहीं क्या हुआ। हम लोग घूम कर आए उसके बुआ घर से। उसके बाद से फिर तबीयत ही खराब हो गया हम लोग का। पहले आंटी का तबीयत खराब हुआ, 3 दिन तक लगातार उनका तबीयत खराब हुआ। तो इसको आंटी नहीं ले रही थी गोदी, क्योंकि उनको खांसी था तो इसको भी हो जाता। ये डेट के बारे वो इसको नहीं ले रही थी, तो इसको हमको ही लेना पड़ रहा था और खाना ही पकाना पड़ रहा था। हम बहुत ज़्यादा ही थक गए थे। इसको ले फिर सुलाए, उसके बाद फिर पकाए, फिर इसको दिए, फिर उसको खिलाया पिलाया। वैसे तो आंटी मतलब तबीयत ठीक रहता है तो वही करती है इसका सब काम, हम खाली खाना पका रहे हैं। अभी ऐसा हो गया है ना हम स्कूल ले पा रहे हैं ना हम खाना पका पा रहे हैं। तो अभी थोड़ा सुधार हुआ है मेरा तबीयत में, तो बस खांसी है तो इसको ले लेते हैं। और खाना कभी कभी पका लेते, कभी कभी पका लेती है। तो जब मेरा तबीयत ख़राब हुआ तो हमको एकदम खाने का मन नहीं करता था। तो मेरा 2 दिन खाना छूट गया। 2 दिन में ही मेरा हालत ख़राब हो गया, एकदम कमजोरी जैसा एकदम उठने का एकदम मन नहीं कर रहा था हमको। और मेरा खाना छूट गया तो उसको भी तकलीफ़ होने लगा। तो बहुत ज़बरदस्ती करके तीसरा दिन हम जब देखे उसका ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गया तब हम उठे। तब हम आंटी लोग गए हॉस्पिटल, उसका दवाई अपना दवाई और आंटी का भी दवाई लाने के लिए। जैसे कि आंटी का तबीयत ख़राब हुआ लगातार तो हम उसको संभालना पड़ रहा था। तो फिर उसमें मेरा तबीयत ख़राब हो गया। उस ऊपर इतना परेशान कर दी थी, कोई काम का भी लोग थे तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। तो उसमें मेरा तबीयत ख़राब हुआ रात में पहले, उसके बाद हमसे उसका तबीयत ख़राब हुआ, फिर हम दोनों का तीनों का तबीयत ख़राब हुआ। आंटी का तबीयत थोड़ा हल्का हुआ तो आंटी अभी काम कर रही है, वही काम कर रही है। कभी कभी इसको भी ले रही है। तो यही अभी यही चल रहा है, इसीलिए हम लोग का वीडियो बहुत कम आ रहा है। फिर हम उसमें भी वीडियो बना दे रहे हैं, आप लोग लाइव आ जा रहा है, क्योंकि मोबाइल उतना मिल नहीं रहा है फुर्सत चलाने का। ये सो रही है तो हम लेटे रह रहे हैं, और जो उठ रही थी फिर उसको लेना पड़ रहा है। तो बस इतना ही कहना था और यही था। और आप लोग का बच्चा का भी ऐसे सर्दी खांसी ना हो, लेकिन अगर हो जाए तो ये एक बार ट्राई करके आप देख सकते हैं। जायफल को 2 दिन पीस कर और उसको पिला सकते हैं। और अभी मेरी बेटी 21 तारीख को हो जाएगी 5 महीने की। तो मेरी बेटी का तबीयत जब ठीक हो जाएगा अच्छा से तो हम आप लोग को वीडियो भेजेंगे। अभी के लिए थोड़ा वीडियो भेज सकते हैं, जैसे जैसे हो सकता है। अब उसको परेशान करके तो हम वीडियो नहीं बना सकते कि जब जैसे तुम बनाओ, उसका मन होगा तभी बना सकते। आप लोग तो देखते ही हैं कि वो जिस डायरेक्शन में घूमी रहती है उसी डायरेक्शन में मेरा मोबाइल रहता है। हम उसको परेशान नहीं करते हैं कि इधर घूमो ज़बरदस्ती, इधर देखो उधर देखो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।